बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन अचानक से मौसम में तब्दीलियों का सिलसिला बाकायदा तौर पर जारी है। नाज़रीन अगले चंद रोज़ के दौरान तो मुल्क के ज़्यादातर जनूबी और मैदानी इलाकों में मतला साफ़ रहेगा। दिन के वक्त अच्छी धूप, रात के वक्त नमी में इजाफा हो सकता है, ख़ुसूसन पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के बाज़ इलाकों में। सबसे पहले अगर सुबह बलूचिस्तान के मौसम की बात करें तो सुबह बलूचिस्तान के महदूद शुमाल मशरक़ी इलाके जिसमें क्वेटा डिवीज़न, चमन, पेशीन, किला अब्दुल्ला के इलाके शामिल है। कलात डिवीज़न की बात करें तो खुजदार, कलात, मस्तूंग, अवारान के बाज़ इलाकों में हल्की बारिश के इम्कान, जबकि नसीराबाद डिवीज़न, सिबी डिवीज़न, ज़ोब डिवीज़न, खारान डिवीज़न और मिकरान डिवीज़न के बेशतर अजला में मौसम खुश्क रहेगा। दिन के वक्त अच्छी धूप। जबकि नाज़रीन इसी दौरान सुबह सिंध के मौसम की बात करें तो कराची समेत सुबह सिंध के बेशतर इलाकों में मतला साफ़, मौसम खुश। अगले 2 रोज़ के दौरान बारिश के खतरे का कोई इम्कान मौजूद नहीं। इस दौरान अगर सुबह पंजाब के मौसम की बात की जाए तो सुबह पंजाब के वस्ती जनूबी इलाकों में जिसमें भावलपुर डिवीज़न के इलाके शामिल है, डेरा गाजी खान डिवीज़न, फैसलाबाद और लाहौर सेक्टर के इलाके शामिल है, मतलब साहब मौसम खुश्क रहेगा। जबकि पोटवार रीजन के बाज़ इलाकों में लोकल डेवलपमेंट के साथ हल्की बारिश के महदूद इलाकों में इम्कान मौजूद रहेंगे। जबकि नाज़रीन इसी दौरान खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के भी बेशतर इलाकों में मतलब साफ़ रहेगा, महदूद इलाकों में बारिश के इम्कान। जबकि नाज़रीन आपको बताते चलें कि 27 से 28 सितंबर के लगभग बारिशों का एक ताकतवर सिस्टम एक्टिव होगा। कौन से इलाकों में कितनी बारिश होगी वक्त करीब आते ही मज़ीद अपडेट किया जाएगा। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।